देखो गैस कितना पानी छू रहा है यार। गैला लगा दिया, ऊपर से छू रहा है यहाँ से। जो रेंट है ना, ये जो रेंट के पास से छू रहा है। पानी पूरा भर गया, देखो कितना पानी। ये मैं धागा ये कपड़ा यहाँ पे झाँक दिया है। गाड़ी करते बारिश अंधाधुंध हो रहा है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। पावर भी कट गया है ना, पावर भी कट गया है। आंधी तूफान के साथ हुआ था ना, पावर इसलिए कट गया। आगे का समय एक घैला पानी फेंक दिया हूँ, अब बंद हो गया है। पानी थोड़ा धीमे हो गया है तो बंद हो गया।